को नेक्स्ट कंसिडर करना है। कंसिडर ऑल पॉसिबल लॉसेस, जो भी लॉसेस है वो सभी लॉसेस कंसिडर करना है। स्केल लॉस है, शेयर लॉस, स्प्रू लॉस, फ्लैश लॉस, टॉन्ग लॉस है। सो हम फर्स्ट कंसिडर करेंगे स्केल लॉस। सो स्केल लॉस दिया है, गिवन डाटा में नहीं दिया है, लेकिन स्केल लॉस कंसिडर करते हैं हम 5 to 6%। 5 to 6%। सो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड कंपोनेंट है, सो 6% लेंगे हम। 6%, 6/100 इंटू जो भी लॉसेस है उसका टोटल 6%, 6/100। सो टोटल वॉल्यूम है 99.1, 6% ऑफ टोटल वॉल्यूम 99, 6/100 इंटू 99.1। तो आंसर आता है 6/100 इंटू 99.1। सो 5.946 आता है आंसर, 5.946 क्यूबिक सेंटीमीटर। सो नेक्स्ट है शियर लॉस, सेकेंड। शेयर लॉस आता है 0.2 सेंटीमीटर पर पीस, 0.2 सेंटीमीटर पर पीस, 0.2 पर पीस। पीस तो सिलेंडर शेप है, π/4 d स्क्वायर है, π/4 d स्क्वायर, 0.2 π/4 d। डायमीटर ऑफ बार स्टॉक, डायमीटर 4 सेंटीमीटर है, 4 स्क्वायर। सो यह आंसर आता है 2.51 क्यूबिक सेंटीमीटर, 2.51 क्यूबिक सेंटीमीटर। सो फर्स्ट हुआ स्केल लॉस, हुआ शियर लॉस। नेक्स्ट फ्लैश लॉस। स्केल लॉस 5.946 क्यूबिक सेंटीमीटर, शियर लॉस 2.51 क्यूबिक सेंटीमीटर। नेक्स्ट फ्लैश लॉस। सो नेक्स्ट है फ्लैश लॉस। फ्लैश लॉस का फॉर्मूला है 2 into 0.3 into periphery of parting line। सो फ्लैश लॉस का फॉर्मूला है 2 into 0.3 into पेरीफेरी ऑफ पार्टिंग लाइन। पेरीफेरी ऑफ पार्टिंग लाइन मतलब पेरीफेरी, पूरा ये आउटर जो लाइन है पेरीफेरी, उसका ये फाइनल कंपोनेंट का पेरीफेरी। सो ये देखेंगे 2 into 0.3 into पेरीफेरी ऑफ पार्टिंग लाइन, 2 into 0.3 into पेरीफेरी, मतलब यहाँ से स्टार्ट करेंगे ये पूरा पेरीफेरी। सो ये डायमीटर है 4 सेंटीमीटर, ये डायमीटर है 3 सेंटीमीटर, ये 2 सेंटीमीटर, ये डायमीटर 4 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर। सो इधर 0.5, ये 0.5। सो ये डायमीटर है 3 सेंटीमीटर, इसका 2 सेंटीमीटर, इधर 0.5, ये 0.5। सो फर्स्ट पेरीफेरी देखेंगे, इधर से स्टार्ट करेंगे, दिस पॉइंट्स फर्स्ट, ये 5, ये 5 प्लस 0.5, ये 0.5 प्लस ये इतना लेंथ 4 सेंटीमीटर, 4 प्लस इतना ये 0.5 प्लस 2 सेंटीमीटर, 2 प्लस 2 प्लस ये 2 प्लस ये 0.5 0.5
प्लस 4 सेंटीमीटर